राधे राधे आप सभी को। पिछले व्लॉग में मैंने कहा था कि ये फ़ोन मेरा है, पर गाइज़ ये फ़ोन मेरा नहीं, मेरी फ्रेंड का है। उसके बाद गाइज़ मैं अपने घर के लिए निकल गई थी, पर गाइज़ मेरी फ्रेंड का एरिया देखो कितना सुंदर है देखने में। पर गाइज़ हमारा कुछ अचानक से अलग प्लान बन गया। हम खाने गए थे मोमो, पर गाइज़ मोमो की शॉप ओपन ही नहीं थी। फिर हम वॉफल खाने गए, वहाँ पे भी हमें रिजेक्शन मिल गई। फिर हम मैकली किचन गए, मतलब हमारे यहाँ रेस्टोरेंट है, वहाँ पे भी रिजेक्शन। फिर उसके बाद हम दूसरे रेस्टोरेंट गए, वहाँ पे भी रिजेक्शन। गाइस रिजेक्शन पे रिजेक्शन मिल रहा था हमें कि यहाँ पे वो नहीं अवेलेबल, ये भी नहीं अवेलेबल। फिर हार के हमने फ्राइज कराया वापस दूसरे रेस्टोरेंट में आके। गाइस इतना स्ट्रगल आज तक हमने कभी नहीं किया होगा जितना आज खाने के लिए किया था। उसके बाद मेरी फ्रेंड चली गई थी अपने घर, मैं भी आ गई थी अपने घर।